अच्छा दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कि ये एक मोटरसाइकिल का थ्रॉटल है। इसको अगर ये ख़राब हो जाए तो किस तरह ठीक करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके ये दो स्क्रूज़ लगे हुए हैं, इनको खोलेंगे। इनको खोलने के बाद इसको हम इसके ऊपर ये प्लेट लगी हुई है, इसको हटा देंगे। जो ही इसको हटाएंगे तो इसके अंदर अगर देखें तो ये एक सेंसर लगा हुआ है। ये एक छोटा सा सेंसर है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको बाहर निकाल लेंगे। इसको बाहर निकाल के अब ये जो है ये E49 नंबर का जो है वो सेंसर है। इसको ये निकाल के इसकी ये तीनों जो तारें हैं, ये सबसे पहले इसकी हम फ़ोटो बना लेंगे। फ़ोटो बनाने के बाद इसकी तीनों तारों को काट देंगे। तीनों तारें काट के इसकी जगह पे हम नया जो है वो सेंसर, ये E49 यानी कि 49E नंबर का ये सेंसर है, तो ये हम रिप्लेस करेंगे। उसके बाद इसको दोबारा लगा के इसको बंद करेंगे तो हमारा ये जो थ्रॉटल है वो ठीक हो जाएगा। ये बड़ा एक इंतहाई सादा सा तरीका है कि आपको अपनी जो थ्रॉटल है वो रिप्लेस करने की ज़रूरत कोई नहीं है, चेंज करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो आम आदमी जो है वो इसको घर में रिप्लेस कर सकता है, रिपेयर कर सकता है कि वो खाली इसके ये दो स्क्रू खोले, या हो सकता है किसी ने ज़्यादा लगे हों तो उसके अंदर ये सेंसर होगा, सेंसर को निकाले, उसकी तारें काटें। मार्केट से जाए 10-15 रुपए का एक सेंसर मिलेगा, वो सेंसर ला के उसको इधर सोल्ड कर दें। सोल्ड करने के बाद दोबारा इसको बंद कर दें तो आपका जो थ्रॉटल है वो ओके हो जाएगा। आपको नया थ्रॉटल डलवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जज़ाकल्लाह।